नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 111। भारत का राजपत्र CAA को लेकर जारी हो गया है, यानी कि 10 तारीख को ये जारी हुआ और इसके बाद गिरिराज सिंह ने एक बार फिर से अपनी बातें कहीं, एक बार फिर से विपक्ष पर जोरदार हमला बोला और जय श्री राम के नारे भी लगाए। जी हाँ, उन्होंने एक ट्वीट किया है और ट्वीट के माध्यम से उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के हिंदू, सिख और अन्य अधिसूचित अल्पसंख्यकों का अपनी धरती हिंदुस्तान में स्वागत है। CAA पर भारत का राजपत्र जारी हो गया है। भारतवंशी, मेरा तेरा रिश्ता क्या, जय श्री राम, जय श्री राम। जी हाँ, भारत का राजपत्र जारी हो गया है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये राजपत्र जारी किया गया है। नई दिल्ली में 10 जनवरी 2020 को इसे जारी किया गया। केंद्रीय सरकार का जो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 की धारा 1 की उपधारा 2 द्वारा इसमें लिखा गया है जिस तरीके से कि जो शक्तियां हैं उसका प्रयोग करते हुए 10 जनवरी 2020 को उस तारीख के रूप में निम्न करती है, जिसको एक अधिनियम के उपबंध यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रवृत्त होंगे। मतलब अब ये कानून बन गया है, अब इस तरीके से राजपत्र जारी हो गया है। अब इसके तहत जो शरणार्थी यहाँ पर हैं उनको नागरिकता दी जाएगी। वो बांग्लादेश, इसके अलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अल्पसंख्यक होंगे, यानी कि वहाँ जो अल्पसंख्यक हिंदू और सिख के अलावा जो लोग हैं उनको भारत नागरिकता देगी। और इस दौरान गिरिराज सिंह ने एक बार फिर से विपक्ष पर निशाना साधा है और उन्होंने निशाना साधते हुए जिस तरीके से अपने ट्विटर हैंडल में लिखा कि भारतवंशी, मेरा तेरा रिश्ता क्या, जय श्री राम, जय श्री राम। क्योंकि वो इस चीज़ को जब कहते हैं तो विपक्षी इसका विरोध करते हैं कि आखिर जिस तरीके से गिरिराज सिंह ऐसे क्यों बयान देते हैं, लेकिन गिरिराज सिंह अपने बयानों से कभी नहीं पलटते हैं। वो लगातार इस तरीके से बयान देते रहते हैं और नागरिकता संशोधन जो कानून है उसको लेकर भी विपक्ष लगातार हंगामेदार रहा है। विपक्ष लगातार हंगामा करता रहा है। प्रदर्शन अभी भी जारी है, चाहे वो बात JNU की कर ले, चाहे वो बात हम देश के अन्य जगहों की कर ले, चाहे बात बिहार की राजधानी पटना की कर ले। CAA और NRC को लेकर विरोध प्रदर्शन किए जा रहे हैं। सरकार लगातार इस चीज़ को समझाने के लिए अब एक तरीके से जागरूकता अभियान भी चला रही है और उसके तहत बिहार का दौरा करने वाले हैं गृह मंत्री अमित शाह और UP के CM योगी आदित्यनाथ गया में आएंगे और लोगों को समझाएंगे। छोटी छोटी सभाएं करके BJP जो CAA और NRC है उसको लेकर समझा रही है। और विपक्ष की अगर माने तो विपक्ष लगातार CAA और NRC से होने वाले नुकसानों के बारे में बता रहा है, वो इसे काला कानून बता रहा है। लेकिन इस बीच भारत का राजपत्र जारी हो गया है इस कानून को लेकर। तो अब फिलहाल जो स्थितियां हैं वो ये हैं कि गिरिराज सिंह ने एक बार फिर से ट्वीट करते हुए कहा है कि भारत सबको स्वागत करने के लिए तैयार है, चाहे वो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के हिंदू, सिख और अन्य जो अधिसूचित अल्पसंख्यक हैं वो अगर यहाँ आते हैं, यहाँ जो रह रहे हैं, उनको नागरिकता देने के लिए हम तैयार हैं। और उनके स्वागत के लिए गिरिराज सिंह ने ट्वीट किया है। फिलहाल इतना ही बन रहे हमारे साथ और देखते रहे न्यूज़ 111। नमस्कार। न्यूज़ 111 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।